फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब सुरक्षित होंगे और बहुत अच्छे होंगे। आज मैं बिल्कुल काम की चीज़ बहुत ही बेहतरीन आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आप सर्दी जुकाम से बचे रहेंगे। आपके अंदर बिल्कुल किसी भी तरीके का वायरस नहीं पहुंच पाएगा। और अगर आपको ऑक्सीजन की कमी हो रही है या फिर ऐसा लगता है कि सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है, उसकी समस्या भी ये दूर कर देगा। सो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सर्दी जुकाम से बचने के लिए इस तरीके से पोटली रेडी कीजिए। और इसे कैसे इस्तेमाल करना है ये मैं आपको बताती हूँ कि आपको कम से कम इतनी सारी कपूर लेनी है एंड इसमें ऐड करना है अजवाइन। इसके बाद आपको इसे पोटली बना लेना है इस तरीके से। इस तरीके की पोटली बनाइए और इसमें बैंड कर दीजिए। और अपने काम के दौरान बीच बीच में आपको इसे इन्हेलर की तरीके से इस्तेमाल करना है। इससे आपको सांस की प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आप आइसोलेशन है घर पे ही या फिर क्वारंटीन है घर पे ही, तो आप इसके ज़रिए ऑक्सीजन भी ले सकते हैं। ये आपके ऑक्सीजन की पूर्ति करता है। साथ ही अगर आपको सर्दी जुकाम है तो इसकी समस्या को भी दूर करता है। ये बहुत ही असरकारक है और बहुत ही लोगों द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। इस तरीके से सर्दी और जुकाम होने पर हम विक्स का इस्तेमाल करते हैं इन्हेलर के तौर पे। और ये हमारी सांस के अंदर जा कर के हमारी सर्दी जुकाम की रोकथाम करती है। बिल्कुल उसी तरीके से आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जब आप इसको इन्हेल करेंगे, यानी कि जब आप इसको सांस के द्वारा मतलब इसको सूंघेंगे, स्मेल करेंगे, तो बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा कि आप विक्स ही इस्तेमाल कर रहे हैं। ये इतनी ज़्यादा प्रभावशाली है कि आपके सर्दी जुकाम को बहुत तेज़ी से ख़त्म करेगी और आपको अन्य बीमारियों से बचा के रखेगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए। आप इसे किसी भी कपड़े पे या फिर किसी कॉटन के क्लॉथ में या हैंकी में, बड़ी हैंकी हो उसमें इस तरीके से बना के रखिए। अजवाइन सभी के घर में होता है और कपूर जो कि हम पूजा मंदिर में इस्तेमाल करते हैं, सभी के घर में होता है। इस तरीके से इस्तेमाल कीजिए एंड इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए फिर से मिलते हैं एक और हेल्दी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।